बड़ी लियो 99 चैनल। आज हम बच्चों के लिए एक इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आए हैं जिसका शीर्षक है लोमड़ी और अंगूर। एक दिन एक भूखी लोमड़ी जंगल में भोजन की तलाश में घूम रही थी। तभी उसने एक बेल पर अंगूरों का एक रसीला गुच्छा लटकते हुए देखा। वे अंगूर ताजे और रसदार लग रहे थे, जिससे उसकी भूख और भी बढ़ गई। लोमड़ी ने अंगूरों को पाने के लिए ऊंची छलांग लगाई, लेकिन वे बहुत ऊपर थे। उसने फिर से कूदने की कोशिश की, लेकिन हर बार वह असफल रही। उसने कई बार प्रयास किया, दौड़कर जोर से छलांग लगाई, पर अंगूर उसकी पहुंच से बाहर ही रहे। थक हार कर लोमड़ी ने अंत में हार मान ली। अपने प्रयासों की विफलता को छुपाने के लिए उसने खुद से कहा, यह अंगूर तो खट्टे होंगे, और बिना पीछे देखे वहां से चली गई। यह कहानी हमें सिखाती है कि जब हम किसी चीज को प्राप्त नहीं कर पाते तो अक्सर उसे कमतर समझने लगते हैं। हमें अपनी असफलताओं को स्वीकार करना चाहिए और आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए, ना कि अपने मन को बहलाने के लिए चीज़ों की आलोचना करनी चाहिए। हम जल्द ही बच्चों के लिए ऐसी और खूबसूरत कहानियां लेकर आएंगे। कृपया ऐसी खूबसूरत और दिलचस्प कहानियों के लिए मेरे चैनल बड़ी लियो 99 को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और लाइक करें।